अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। ये चैनल बनाने का मकसद है आपको बर्ड्स की फीड के बारे में बताना, क्योंकि हमारी शॉप है, हमने हर किस्म का दाना रखा हुआ है। अगर आपने दाना लेना है तो मैं आपको एड्रेस भी बताऊंगा, आप आएँ और हमारी शॉप पे दाना लें। और एक ब्रीडिंग फार्मूला है, वो भी है। हर एक चीज़ है वो किस मकसद के लिए होती है, हमने हर चीज़ रखी हुई है। आप भाई आएंगे, हमारे लाई में है, देखेंगे। ये हमने कुछ बर्ड्स भी रखे हुए हैं, ये ऑस्ट्रेलियन हैं, ये कॉलोनी में हैं, ये और भी ये एग्ज़िबिशन है वो, और मुख्तलिफ बर्ड्स रखे हुए हैं।